अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। ऑटो इंजीनियरिंग से वाबस्ता हज़रात जानते हैं कि लेथ मशीन के कटिंग टूल, बोरिंग टूल या थ्रेडिंग टूल जहां अहम है वहीं महंगे होने की वजह से एक मसला भी है। अल्हम्दुलिल्लाह बतौफ़ीक़ खुदा मेरी आदत रही है काम में आसानी लाने की और हमने बनाया है एक Y6 की कार्बाइड टिप जो कि 10 मिलीमीटर की साइज़ की है। उससे एक टूल बनाया है जो कि रोटरी कटर और एंगल कटर की मदद से बआसानी बना है, जिसका सेंटर भी बिल्कुल एक्यूरेट है। इस टूल से हार्ड गियर या शाफ्ट्स गैस वेल टूल की बनिस्बत बेहतरीन कटिंग में ला सकते हैं। इस वीडियो के तमाम अहम मनाजिर हम आप तमाम दोस्तों से शेयर करते हैं और हम ये दावा नहीं करते कि हमने जो चीज़ बनाई है वो हरफ़ आखिर है, बस हमने अपने काम में आसानी की है।